हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम स्टडी करेंगे वूफिंग कफ। इसको और कौन सा नाम से जाना जाता है? परट्यूटिस। ओके, ये क्या है? ये कम्युनिकेबल डिजीज है। ओके, ये किस होता है? ये बैक्टीरियल डिजीज है। क्या? बैक्टीरिया से होने वाला ये डिजीज है। सो आइए हम लोग देखते हैं कि वूफिंग कफ क्या होता है। ओके, इट इज़ हाईली इन्फेक्शियस डिजीज है। क्या है? हाईली इन्फेक्शियस डिजीज है रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट का। मीन्स जो श्वसन नली होता है, हम लोग का जो श्वसन नली है उसको ये ज़्यादा हार्म करता है, मीन्स हानि पहुंचाता है। ओके, ये कौन सा बैक्टीरिया से होता है? ये ब्रोडटेला परट्यूटिस से होता है। किससे होता है? ब्रोडटेला परट्यूटिस नामक बैक्टीरिया से परट्यूटिस होता है। ओके, और इसमें क्या होता है? इसमें ज़्यादातर जो अनकंट्रोल कफिंग होता है। किस होता है? जो पर्सन को रहेगा उसमें अनकंट्रोल कफिंग हो जाएगा, मीन्स ज़्यादा कफ जमने लगेगा उसको थ्रोट में। ओके, और ये क्या होता है? जब थ्रोट में जब ज़्यादा कफ जम जाता है तो जब ब्रीथ इन, जब जो पेशेंट है वो जब सांस लेगा, सांस इनहेल करेगा तो उससे कौन सा साउंड निकलेगा? बूफिंग साउंड निकलेगा। क्या? बूफिंग साउंड निकलेगा। ओके, कौन सा साउंड निकलेगा? बूफिंग साउंड निकलेगा। ओके, इसको और कौन से नेम से जानता है? हैंडेड डेज कफ के नाम से भी जाना जाता है। परट्यूटिस को हैंडेड डेज कफ के भी नाम से जाना जाता है। ओके, इसका इंक्यूबेशन पीरियड कितना होता है? 7 से 14 डेज होता है। क्या? 7 से 14 डेज इसका इंक्यूबेशन पीरियड। मीन्स कब इसका पहला साइन और सिम्टम लक्षण जो है शो करेगा पेशेंट में, उसे क्या कहा जाता है? इंक्यूबेशन पीरियड कहा जाता है। ओके, अब नेक्स्ट हम इसका क्या देखते हैं? क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन। मीन्स कौन सा साइन और सिम्टम इसमें शो होगा। ओके, लक्षण क्या क्या इसमें दिखाई देगा वो हम लोग देखते हैं। तो इसको 3 स्टेज में डिवाइड किया गया है। पहला क्या है? कैटेरेहल स्टेज या प्री पैरोक्सिमल स्टेज, या सेकंड को क्या है? पैरोक्सिमल स्टेज, और थर्ड कन्वल्सन स्टेज। ओके, सो फर्स्ट हम लोग देखते हैं प्री पैरोक्सिमल स्टेज या कैटेरेहल स्टेज। वो कितना से कितना दिन है? तो वह कंटिन्यू 10 डेज। अगर 10 पहला 10 दिन को कौन सा डिवाइड किया गया? कैटेरेहल स्टेज में डिवाइड किया गया है। कैटेरेहल स्टेज में क्या होता है? ज़्यादा म्यूकस, जो म्यूकस है फॉर्मेशन होता है। कहाँ कहाँ? थ्रोट में होगा, नोज में होगा और साइनस में। क्या? कैटेरेहल स्टेज में ज़्यादा म्यूकस का फॉर्मेशन होता है हमारे बॉडी में। जैसे किस में होगा? नोज में होगा, थ्रोट में होगा और साइनस में होगा। ओके, तो इसमें कौन कौन सा लक्षण शो होगा वो देखते हैं। पहला क्या? कोल्ड होगा, मीन्स जुकाम होगा, सर्दी जुकाम जो होता है वो होगा। सेकेंड क्या? फीवर आएगा, जो पेशेंट है उसमें क्या होगा? फीवर शो होगा। थर्ड क्या? एनोरेक्सिया होगा, लॉस ऑफ एपेटाइट, मीन्स भूख उसको कम लगने लगेगा। क्या? भूख उसको कम लगने लगेगा। फोर्थ क्या? वोमिटिंग होगा। क्या होगा? वोमिटिंग होगा उसको। फिफ्थ क्या? परसिस्टेंस कफ होगा, मीन्स लगातार उसको कफ होगा, प्रॉब्लम होने लगेगा उसको। ओके, अब नेक्स्ट कौन सा स्टेज है? पैरोक्सिमल स्टेज। क्या? पैरोक्सिमल स्टेज वो कितना से कितना दिन में डिवाइड किया है? 2 से 4 वीक, 2 से 4 वीक में उसको डिवाइड किया गया है। ओके, 2 सप्ताह से 4 सप्ताह के बीच में उसको डिवाइड किया गया है। ओके, तो उसमें कौन कौन सा सिम्टम्स होगा? सीवियर कफिंग विथ वूफ साउंड होगा। जब ज़्यादा सीवियर कफ रहेगा उसको ज़्यादा कफ रहेगा, और किस क्या होगा? वूफ साउंड रहेगा, मीन्स उसमें घेंघिया करके आवाज़ निकलेगा उसको। ओके, नेक्स्ट क्या? साइनोसिस होगा। क्या? साइनोसिस मीन्स उसको जो बॉडी है वो हल्का हल्का नीला पड़ने लगेगा। क्यों? क्योंकि उसको बॉडी में ऑक्सीजन की कमी होने लगेगा। क्या? ऑक्सीजन की कमी होने लगेगा। ओके, क्योंकि वो सांस सही से ले ही नहीं पा रहा, मीन्स जो ऑक्सीजन को सही से इनहेल नहीं कर पाएगा तो क्या होगा? उसको बॉडी में ऑक्सीजन की कमी होने लगेगा। ओके, नेक्स्ट है कन्वल्सन। कन्वल्सन मीन्स क्या होता है? एबनॉर्मलिटी आ जाएगा उसको, जो मसल्स होगा एकदम रैपिड क्या होगा? कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करने लगेगा। क्या होगा? कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करने लगेगा, मीन्स ज़्यादा उसमें कंपन होने लगता है, जैसे किसी बॉडी में कंपन होने लगा इस तरह के। ओके, तो उसे क्या? कन्वल्सन कहा जाता है। अब नेक्स्ट क्या? रेड फेस, उसका फेस पूरा लाल लाल होने लगेगा। ओके, अब क्या? ड्रॉपिंग ऑफ सलाइवा, उसका सलाइवा बहुत बनने लगेगा और सलाइवा अपने आप गिरने लगेगा उसके मुंह से। ओके, अब थर्ड स्टेज कौन सा स्टेज है? कन्वल्सेंट स्टेज को कन्वल्सेंट स्टेज। इसमें क्या होता है? जो पेशेंट हो रहा है वो अपने आप को रिकवर करने लगता है, मीन्स उसका जो डिजीज कॉज किया वो धीरे धीरे रिकवर होने लगेगा, मीन्स सही धीरे धीरे वो ठीक होने लगेगा डिजीज। उसे कन्वल्सेंट स्टेज कहा जाता है। वो कितना से कितना दिन में डिवाइड किया गया? 1 से 2 वीक्स। क्या? 1 से 2 वीक्स, 1 से 2 वीक, लास्ट 1 से 2 वीक में डिवाइड किया गया। ओके, तो इसमें पहला क्या होगा? डिक्रीज कफ सेक्रेशन। इसमें क्या होगा? कफ का जो सेक्रेशन है वो डिक्रीज होने लगेगा, मीन्स जो कफ जो जम रहा था वो क्या होगा?
कमने लगेगा। ओके, और पर्सन अपना जो नॉर्मल स्टेज है, जो पहला का पोजीशन हेल्दी पोजीशन में वो आने लगेगा। ओके, अब क्या स्टार्ट ऑफ हैंग्रेस, उसको जो भूख नहीं लग रहा था, पहला स्टेज में क्या होता है, भूख उसको नहीं लग रहा था, अब उसको भूख भी लगने लगेगा। ओके, अब नेक्स्ट इसका क्या है, डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशन देखते हैं। ओके, फर्स्ट क्या है, थ्रोट लेरिंजियल स्वैप कल्चर। इसमें क्या क्या स्वैप कल्चर किया जाता है, मीन्स एक स्ट्रिक्ट रहेगा, उसमें कॉटन का स्वैपिंग रहेगा और उसको क्या कहता है, उसको थ्रोट में इंसर्ट किया जाता है, नोज या माउथ के थ्रू इंसर्ट किया जाएगा और वहाँ पर से सैंपल कलेक्ट किया जाएगा और उसको लैब में भेजा जाएगा। कहाँ, लैब में भेजा जाएगा और टेस्ट किया जाएगा कौन सा बैक्टीरिया की वजह से हो रहा है। ओके, ये टेस्ट किया जाता है। अब नेक्स्ट क्या है, ब्लड टेस्ट किया जाएगा, मीन्स ब्लड टेस्ट किया जाएगा। अगर हमारे बॉडी में कोई भी चीज़ का इन्फेक्शन होता है तो क्या हमारे बॉडी में WBC का लेवल इंक्रीज किया जाता है। क्या WBC का लेवल इंक्रीज किया जाता है, तो उसके लिए क्या ब्लड टेस्ट किया जाएगा, तो उसमें देखा जाएगा कि WBC का लेवल इंक्रीज है या नहीं है, वो फाइंड आउट करने के लिए ब्लड टेस्ट किया जाएगा। ओके, अब नेक्स्ट क्या है, एक्सरे टेस्ट किया जाएगा, मीन्स चेस्ट है उसका एक्सरे किया जाएगा। वो क्या किया जाएगा कि जो इन्फेक्शन है वो कहाँ तक हमारे चेस्ट को कैप्चर तो नहीं कर लिया, वो वॉच करने के लिए। ओके, अब नेक्स्ट क्या है, मैनेजमेंट इसका देखते हैं। ओके, मैनेजमेंट पहला क्या, एंटीबायोटिक्स देंगे, क्यों, क्योंकि ये बैक्टीरिया के से हो रहा है इसलिए एंटीबायोटिक्स देंगे। उसमें कौन सा देंगे, एरिथ्रोमाइसिन देंगे। क्या देंगे, एरिथ्रोमाइसिन ड्रग्स देंगे। ओके, नेक्स्ट क्या, एंटीपायरेटिक देंगे। एंटीपायरेटिक क्यों दिया जाता है, फीवर के लिए, अगर फीवर पेशेंट को है तो उसके लिए क्या देंगे, एंटीपायरेटिक्स देंगे। क्या, O2 थेरेपी, पेशेंट को ऑक्सीजन का लेवल मेंटेन करने के लिए क्या देंगे, उसको O2 थेरेपी देंगे। ओके, ऑक्सीजन प्रोवाइड करेंगे उससे, जिससे उसका बॉडी में ऑक्सीजन का बैलेंस बन रहा है और साइनोसिस जो हो रहा था वो रिड्यूज हो जाए। ओके, अब नेक्स्ट क्या है, सेडेटिव्स देंगे। क्यों सेडेटिव्स देंगे, क्योंकि उसको बहुत बेचैनी एंजाइटी महसूस हो रहा है, बेचैनी महसूस हो रहा है, तो उसे रिलैक्स के लिए क्या दिया जाता है, सेडेटिव प्रोवाइड किया जाता है। ओके, नेक्स्ट क्या है, आइसोलेशन एंड रेस्ट। उसको क्या देना, आइसोलेट करना है और रेस्ट प्रोवाइड करना, मीन्स उसको एक अलग कमरे में रखना है जिससे और जो अगल बगल जो पेशेंट है उनको ये डिजीज फैल ना जाए। ओके, इसलिए उसको आइसोलेशन प्रोवाइड करवाना है। अब नेक्स्ट क्या, प्रोवाइड प्रॉपर न्यूट्रिशन एंड हाइड्रेशन। उसको एक प्रॉपर न्यूट्रिशन प्रोवाइड करवाना है, सही से खान पान उसको सही करवाना है, और हाइड्रेशन मीन्स उसको सही से उसका फ्लूइड जो बॉडी में है उसका बैलेंस बना रहे, उसको हाइड्रेट कराने में, जैसे ORS को उसको घोल देना है, IV फ्लूइड, और जरूरत पड़े तो IV फ्लूइड उसको प्रोवाइड करना है। ओके, अब नेक्स्ट क्या है, केयर ड्यूरिंग कन्वल्जन। जब पेशेंट को कन्वल्जन आएगा तो क्या उसको कौन कौन सा केयर प्रोवाइड करना वो हम लोग देखते हैं। गिव कंफर्ट पोजीशन, को क्या पहले आरामदायक पोजीशन प्रोवाइड करवाना है। सेकंड क्या है, प्रिवेंट टंग वाइट। उस जो उसका कन्वर्जन आएगा तो उसका बॉडी पूरा हिलने लगेगा, कंपन होने लगेगा, पूरा बॉडी में क्या कंपन होने लगेगा, तो उसका जो दांत है वो भी किटकिटाने लगेगा, तो उससे क्या होगा, उसको जो ओट है, लीफ है, उसमें कट लगने लगेगा, टंग है, टंग में कट लग जाएगा। उससे बचने के लिए जो दांत के बीच में कुछ दे देंगे, क्या देंगे, कुछ देंगे जिससे उसका या उसका मुंह जो है उसका बंद रखेंगे, जिससे क्या होगा, उसका जो दांत है अप डाउन ना करे, जिससे क्या टंग का कटे नहीं। ओके, अब नेक्स्ट क्या, मॉनिटर रिस्पायरेशन। उसका रेगुलर बेसिस पे उसका रिस्पायरेशन मॉनिटर करते रहना है, कितना उसका रिस्पायरेशन, नॉर्मल रिस्पायरेशन कितना होता है, 12 से 20 के बीच में, 12 से 20 के ब्रीथ पर मिनट होता है नॉर्मल रिस्पायरेशन, तो उसको मेंटेन करके हम लोग को रखना है। ओके, अब नेक्स्ट क्या, इसका प्रिवेंशन देखते हैं। ओके, प्रिवेंशन कहते हैं पर्ट्यूटिस वैक्सीन लगवाएंगे। क्या, पर्ट्यूटिस का वैक्सीन उसको लगवाएंगे। ओके, तो पहला कब दिएगा, पहला 2 मंथ, जब बेबी 2 मंथ का हो जाएगा उसमें देंगे। फिर नेक्स्ट का वैक्सीन उसको लगेगा 4 मंथ में लगेगा, और नेक्स्ट कब लगेगा, 6 मंथ में लगेगा। उसका नेक्स्ट कब लगेगा, 15 से 18 मंथ जब हो जाएगा बेबी तब लगेगा। और नेक्स्ट लास्ट जो है कब लगेगा, 4 से 6 ईयर के बीच में उसको लास्ट वैक्सीन लगवाना है। ओके, अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। थैंक यू।